तो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ कि कैसे आप टेक्नो मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप टेक्नो पोवा का यूज करते हो, चाहे टेक्नो स्पार्क, चाहे टेक्नो कैमॉन का फ़ोन यूज करते हो, तो मैं आपको इस वीडियो में 2 ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। मैं आपको जो सेटिंग बताऊंगा वो आपके फ़ोन में है। यदि आप टेक्नो पोवा 3 यूज करते हो, चाहे टेक्नो पोवा 2, चाहे टेक्नो स्पार्क 9, चाहे टेक्नो स्पार्क 7, चाहे टेक्नो का कोई भी फ़ोन यूज करे, तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। वह सेटिंग आपके फ़ोन में, उसको करने के बाद आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो यदि आप भी उस सेटिंग को जानना चाहते हो, इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो उस सेटिंग को करने के लिए सबसे पहले आ जाना आपको अपन फ़ोन के सेटिंग में। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको साउंड एंड वाइब्रेशन में आना। पहले साउंड एंड वाइब्रेशन में आने के बाद यहाँ पर आपको मीडिया को फुल रखना है। यहाँ पर रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म सभी को यहाँ पर आपको फुल रखना है। यहाँ पर आपको सभी इसे फुल कर देना। उसके बाद ऊपर यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पर आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। तो चलिए मोनो ऑडियो सर्च कर देते हैं। यहाँ पर मोनो ऑडियो यहाँ पर लिखेंगे तो आ जाएगा। यहाँ पर मोनो ऑडियो आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं बंद है। आपके फ़ोन में बंद होता है, लेकिन इसे आपको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने से आपका आवाज़ बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इसे आपको डेफिनेटली कर देना है। उसके बाद लास्ट में मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग बता देता हूँ जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। इसके लिए आपको आ जाना अपने फ़ोन के डेवलपर ऑप्शन में। तो ऊपर आने के बाद आपको सर्च में लिखना है डेवलपर ऑप्शन। डेवलपर ऑप्शन सर्च लिखने के बाद उसके बाद आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सेलेक्ट करके आना है। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई देगा। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का एक सेटिंग आपके फ़ोन में होगा या आपके फ़ोन में बंद होता है, तो इसे आपको ऑन कर देना है। यह सेटिंग आपके मोबाइल का आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है, तो इसे आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इसकी मदद से आपका टेक्नो फ़ोन का आवाज़ बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। दोस्तों टेक्नो फ़ोन को फास्ट चार्ज कैसे करें उस पर मैंने वीडियो बना, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूंगा, जाकर देख सकते हैं। अपन फ़ोन को फास्ट चार्ज भी कर सकते हैं। तो यह सभी सेटिंग को आपको कर दें, उसके बाद टेक्नो मोबाइल का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। आप टेक्नो का कोई भी फ़ोन यूज करते हो। तो दोस्तों ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।